खास खबरां ते पठानकोट विच 27 दिसंबर नूं होई चोरी दी कार आखिरकार पुलिस ने बरामद कर ली है ते चोर नूं भी गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस मुताबिक यह चोर ते पहलां भी मामले दर्ज हन। बाहर वाले इस चोर नूं अदालत विच पेश करके रिमांड हासिल किया जाएगा ते पुछगिछ की जाएगी। ये अरविंद गुप्ता जड़ा शिमला पहाड़ी का रहने वाला मिति 27/12/22 नूं इन्हें अपनी कार ला के ते अजे दुध फरौनी कर गया सीगा ते 10 मिंटां दे विच विच ही इहदी जिहड़ी आ कार चोरी हो गई सीगी। उस ते अहीं मुकदमा जिहड़ा चोरी दा दर्ज रजिस्टर कर दित्ता सीगा ते इहदा असीं सारा बायोडाटा जिहड़ा इहदी फोटो CCTV कैमरे तों लई। इत्थे इह एक्चुअली नवें शहर दा रहिण वाला, इत्थे किराए ते पहलों रहि के गया रामशरण कलोनी 'च। उत्थों जदों इहदी फोटो उस दुकानदार नूं दिखाई ते उहदे घर वी इह ठहरिया होइआ सीगा, उतों इहदी शनाख्त हो गई। ये कुछ दिन बाद जिहड़ा इहने जाके ते नवें शहर पिंड सिहाड़ा तों एक सुनियारे की दुकान तों 3 मुंदरियां चोरी कर लईआं। उन मुंदरियां उहनूं कहा भी मैं माता मेरी गड्डी 'च बैठी उहनूं दिखाउणियां ने। जदों उत्थे पहुँचा है दिखाउण वास्ते ते गड्डी कार भजा के लै गया उह सुनियारे ने ते कार मगर ला के ते इहनूं जिहड़ा वा अगे जा के फड़ लिया। फड़िया नहीं गया, इहने मूँह जिहड़ा बद्धा होइआ सीगा, इहदी उत्थे शनाख्त नहीं होई। ये उत्थे इंडिका कार जिहड़ी चोरी की पठानकोट तों उत्थे छड्ड के ते जिहड़ा भज गया। इहदा फिर असीं इहदा नंबर ट्रेस कीता, नंबर ट्रेस करके ते फिर असीं इह फिर दुबारा उत्थों भज के फिर पठानकोट आ गया। फिर इहनूं असीं अरैसट कीता इत्थों कल ते जिहड़ी आ कार आ इंडिका चोरी होई सी उह असीं नवें शहर तों पार्टी भेज के मंगा ली, रिकवर कर ली आ। इक इहने होर चोरी कीती आ चंडीगढ़ तों, इक SS स्कूटरी जिहड़ी आ चोरी कीती आ, उह वी असीं इहदी जिहड़ी बरामदी इहदे कर रहे आ रिमांड लै के पता लगे। ਬਠਿੰਡਾ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਲੁੱਟ ਖੋਹ ਅਤੇ ਚੋਰੀ ਦੀਆਂ ਵਾਰਦਾਤਾਂ ਕਰਕੇ ਸ਼ਹਿਰੀਆਂ ਵਿੱਚ ਦਹਿਸ਼ਤ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਚੋਰਾਂ ਦੀ ਦਹਿਸ਼ਤ ਸਿਵਲ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਡਾਕਟਰਾਂ ਅਤੇ ਸਟਾਫ ਮੈਂਬਰਾਂ ਵਿੱਚ ਚੋਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਚੋਰੀ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਸਮਾਨ ਕਰਕੇ ਡਰ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਉਸ ਸਮੇਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਜਦੋਂ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਵਾਰਡ, ਸਰਜੀਕਲ ਵਾਰਡ ਅਤੇ ਬੱਚਾ ਵਾਰਡ ਵਿੱਚ ਸਿਵਲ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਸਟਾਫ ਮੈਂਬਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਪਏ ਮੀਟਰਾਂ, ਬੈਠਾਂ, ਚਾਦਰਾਂ, ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸੰਗਲਾਂ ਨਾਲ ਬੰਨ ਰੱਖਿਆ ਜੋ ਕੋਈ ਵੀ ਵਿਅਕਤੀ ਚੋਰੀ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ। ਦੇਖੋ ਐਵੇਂ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰੀ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਹੈ, ਸਰਕਾਰੀ ਸਮਾਨ ਆ, ਉਹ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਸਹੂਲਤ ਲਈ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸਾਂਭਣ ਲਈ, ਉਹਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਤਾਲੇ ਲਾਉਣੇ ਪੈ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਗਲਤ ਅਨਸਰ ਕਈ ਵਾਰੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਬਲਿਕ ਪਲੇਸ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਵੀ ਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਚੋਰੀਆਂ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਾਡੇ ਹਸਪਤਾਲ, ਸਾਨੂੰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਕੰਪਲੇਂਟਾਂ ਵੀ ਲਿਖਾਉਣੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਸਮਾਨ ਸਾਡਾ ਚੋਰੀ ਤੋਂ ਬਚ ਸਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਛੋਟੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਬੰਦਾ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਲਿਜਾ ਸਕਦਾ, ਕੰਬਲ ਹੋਏ, ਵਾਟ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਹੀਟਰ ਹੋਏ, ਤਾਂ ਉਸ ਕਰਕੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੋਰੀ ਤੋਂ ਬਚਾਇਆ ਜਾਵੇ। ਜਿਵੇਂ ਇੱਥੇ ਚੋਰੀ ਲਗਾਤਾਰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰਬੰਧ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਗਏ? ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਗਾਰਡ ਹੈਗੇ ਹੈ, ਪਰ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਮਰੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਗਲਤ ਅਨਸਰ ਆ ਗਿਆ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਚੱਕ ਕੇ ਲੈ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਬਚਾਅ ਕਰਨ ਲਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸਮਾਨ ਹੈ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰੀ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਦੇ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਦੂਜਾ ਇਹ ਸਮਾਨ ਲੋੜਵੰਦ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਲਈ ਵਰਤਿਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਕਿੰਨੇ ਵਾਰਡ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਦੇ ਲਾਏ? ਵਾਰਡਾਂ 'ਚ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਵਾਰਡ ਸਿਲੈਕਟ ਕੀਤਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਜਿੰਦੇ ਲਾਏ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਲੱਗਦਾ ਲੋੜ, ਜਿੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਬਲਿਕ ਦਾ ਆਉਣ ਜਾਣ ਹੈਗਾ, ਜਿੱਥੇ ਗਲਤ ਅੰਤਰ ਆਉਣ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਮੀਦ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਲੋਕ ਲਾ ਦਿੰਦੇ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਲਾਰੈਂਸ ਰੋਡ ਨਾਵਲਜੀ ਚੌਂਕ 'ਚ ਨਹਿਰੂ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਕੰਪਲੈਕਸ ਦੇ ਚਾਹ ਅਤੇ ਖਾਣ ਪੀਣ ਵਾਲੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਹੱਦ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਲੰਘਣਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਸੀ, ਜਿਸ ਦੇ ਚੱਲਦਿਆਂ ਕਈ ਵਾਰ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਟਰੱਸਟ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕਬਜ਼ੇ ਹਟਾਉਣ ਲਈ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਪਰ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਟਸ ਤੋਂ ਮਸਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੇ ਸਨ। ਅੱਜ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਟਰੱਸਟ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਅਤੇ ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ ਨਾਲ ਕਾਫ਼ੀ ਉਲਝਦੇ ਹੋਏ ਨਜ਼ਰ ਆਏ, ਪਰ ਇਸ ਕਾਰਵਾਈ ਤੋਂ ਆਮ ਲੋਕ ਕਾਫ਼ੀ ਖੁਸ਼ ਸਨ। ਪਰ ਉੱਥੇ ਕਈ ਨੇਤਾ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਨੇਤਾਗਿਰੀ ਚਮਕਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਆਏ। ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰ ਇਹਨਾਂ ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਵਾਰਨਿੰਗ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਇਹ ਲੋਕ ਬਾਸ਼ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੇ, ਜਿਸ ਦੇ ਚੱਲਦਿਆਂ ਇਹ ਲੋਕ ਸਰਕਾਰੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਕਬਜ਼ੇ ਕਰਕੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸੀਨੀਅਰ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦੇ ਨੋਟਿਸ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਲਿਆਂਦੀ ਹੈ, ਜੇਕਰ ਇਹ ਹੁਣ ਬਾਜ ਨਾ ਆਏ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਸਖ਼ਤ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਕੀ ਨਾਮ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ?
ਮੇਰਾ ਅਰੁਣ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ। ਅਰੁਣ ਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਖੜੇ ਸੀ, ਕੀ ਇਹਦੇ ਕੀ ਲੱਗਦੇ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਜੀ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਕੀ ਜੀ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਡ੾? ਸਰ ਅਸੀਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਲਈਆਂ, ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਏ ਲਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਲਈਆਂ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਹੜੀ ਦੁਕਾਨ ਹੈ ਸਰ? ਸਾਰੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਦਿੱਲੀਆਂ। ਸਾਰੀਆਂ ਕੀ ਨਾਮ ਕੀ ਰੱਖਿਆ ਤੁਸੀਂ? ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰੀ ਬੈਠਕ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰੀ ਬੈਠਕ ਤੁਹਾਡੀ? ਹਾਂ, ਇੱਧਰਲੀ ਜਿਹੜੀ। ਦੱਸੋ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪਰਲੀ ਦੁਕਾਨ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਏ ਦੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਲਈਆਂ ਜੀ। ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਇੱਧਰ ਆ ਕੇ ਸਰਕਾਰੀ ਇੱਕ ਖੋਖਾ ਲਾ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਆ ਜਿਹੜੇ ਮੁਫਤ ਵਿੱਚ। ਅਸੀਂ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਏ ਲਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਆ ਔਰ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਫ੍ਰੀ ਖੋਖਾ ਲਾ ਕੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰਤਾ ਆ ਸਾਰਾ। ਖੋਖੇ ਨਾ ਕਿ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਟਰਸਟ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ? ਹਾਂਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਪੰਗਾ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ? ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਟਰਸਟ ਨਾਲ ਜਾਂ ਖੋਖੇ ਨਾਲ? ਨਹੀਂ, ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਟਰਸਟ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਖੋਖੇ ਨਾਲ ਪੰਗਾ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਵਿਧਾਗ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਖੋਖੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਕਰਦੇ ਪਏ ਜਾਂ? ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕਰਦੇ ਪਏ। ਅਸੀਂ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਖਲੋਤੇ ਆ, ਸਾਰਾ ਦੇ ਘੁੰਮਣ ਵਾਸਤੇ ਜਗ੍ਹਾ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਛੱਡ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਕੀਤਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੋਕ ਘੁੰਮਦੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਖੜਦੇ ਜੀ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਇਹ ਘੁੰਮਣ ਇੱਥੇ ਦੀ ਕੁਆਂਟਰ ਲਾਏ ਹੁੰਦੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਲਾਏ? ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕੁਰਸੀਆਂ ਕਰਸੀਆਂ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਅਸੀਂ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਲਾ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ? ਅਜੀ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਤੋਂ ਚਾਲੂ ਹੈ ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ ਬਾਹਰ? ਕਦੀ ਨੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਕੱਢੀ? ਨਹੀਂ, ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਖੋਖੇ ਲਾਈ ਜਾਂਦੇ ਵੀ ਬਾਹਰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਮਾਰਾ ਆਪਣਾ ਖੋਖੇ ਲਾਉਂਦੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਲਾਵਾਂਗੇ ਹੈ ਨਾ ਸਰ? ਅਸੀਂ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਏ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਲਈ ਹੈ, ਡੇਲੀ ਕਰੋੜਾਂ ਦੀ, ਪਰ ਖੋਖਾ ਜੀ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆ ਤੇ ਆਪਾਂ ਵੀ ਲਾਵਾਂਗੇ ਇਹਦਾ। ਹਾਂਜੀ, ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੱਸ ਕੇ ਜੀ। ਕੁਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੀ ਅੱਜ? ਉਹ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਟੈਸਟ ਲਾਇਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਖਾਲੀ ਕਰੋ ਸਮਾਂ ਚਾਹ, ਚੁੱਕੋ ਬਰਾਂਡਾ ਖਾਲੀ ਕਰੋ, ਬਰਾਂਡਾ ਖਾਲੀ ਕਰਨਾ ਤੇ ਖੋਖਾ ਲੱਗਾ ਸਰਗਾ, ਇਹਨੂੰ ਖਾਲੀ ਕਰਾਉਣਾ ਮੈਨੂੰ। ਅੱਛਾ ਭਾਈ, ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜਗ੍ਹਾ ਆਪਾਂ ਮਲੀ ਜਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਟੈਸਟ ਕੰਮ ਵੀ ਨਾ ਕਰੇਗੀ ਆਪਣਾ? ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਰੇਗੀ। ਅਸੂਲ ਤੁਹਾਡਾ ਗਲਤ ਵਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ? ਭਾਈ ਵੇਖੋ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਠੀਕ ਹੈ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਖੋਖੇ ਲਵਾਈ ਜਾਓਗੇ ਨਜਾਇਜ਼ ਸਰਵਿਸ ਕੋਈ ਕਰਨਗੇ, ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਨਹੀਂ। ਸਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਸਮਾਨ ਚੁੱਕ ਕੇ ਅੰਦਰ ਕਰ ਲਓ, ਤੇ ਹੱਥੋਂ ਬਾਅਦ ਚੁੱਕਣ ਨਾਲ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਦਵਾ ਦਵਾ ਤੋਂ ਚੁੱਕੋ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਾਇਜ਼ ਵਾ ਕਿ ਨਜਾਇਜ਼ ਕਰ? ਭਾਈ ਜਾਇਜ਼ ਵੀ ਨਜਾਇਜ਼ ਵੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਭਾਈ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਮੰਗ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸ ਦਿੰਦੇ ਮਾਨ ਭਾਈ? ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਖੋਖਾ ਵਿੱਚ ਜਗ੍ਹਾ ਅਸੀਂ ਸਭ ਕੁਝ ਚੁੱਕ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਚੁੱਕੇ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਆਪਾਂ ਕੁਰਸੀਆਂ ਲਾਵਾਂਗੇ? ਉਹ ਤਾਂ ਕੁਝ ਭਾਈ ਮਜਬੂਰ ਲਾਣੀ ਪੈਣਗੇ ਨਾ ਭਾਜੀ। ਅੱਛਾ, ਕੁਰਸੀ ਲਾਵਾਂਗੇ ਜਦੋਂ? ਭਾਈ ਮੈਂ ਸਾ ਕਿਉਂ ਉਹ ਲਾਂਘਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਲਾਂਘਾ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਤੇ ਜੇ ਬਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਫਿਰ ਅੱਗੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋਗੇ? ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਾਂਗੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਭਾਜੀ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਧਰਨਾ ਲਗਾਓਗੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੋਈ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ। ਜੀ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸ਼ਮਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਜੂਨੀਅਰ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਤੋਂ। ਅੱਛਾ, ਅੱਜ ਕੀ ਕਾਰਵਾਈ ਅਤੇ ਕਿੱਥੇ ਕੀਤੀ ਗਈ? ਸਰ, ਅੱਜ ਕਾਰਵਾਈ ਨਿਊ ਇੱਥੇ ਨਹਿਰੂ ਕੰਪਲੈਕਸ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪਬਲਿਕ ਕੋਰੀਡੋਰ ਜਿਹੜੇ ਕਵਰ ਕੀਤੇ ਹੋਏ, ਇਨਕਰੋਚਮੈਂਟ ਕੀਤੇ ਹੋਏ, ਸਾਰੀਆਂ ਰਿਮੂਵ ਕਰਵਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਸਰ, ਕਾਰਵਾਈ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਜੋ ਇੱਕ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਜੋ ਵਾਪਸ ਜਾਂਦੇ, ਫਿਰ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ, ਕੀ ਡਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੋਈ ਕਰਪਟ ਬੰਦਾ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ? ਸਰ, ਗੱਲ ਇਸ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਾਨ ਕੇਸ ਮਾਰ ਕੇ ਫਿਰ ਰੈਗੂਲਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਬਕਾਇਦਾ ਹਰ ਟਾਈਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਸਮੇਂ ਨਾਲ ਨੋਟਿਸ ਕੱਢੇ ਆ। ਨੋਟਿਸ ਕੱਢਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਅਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਪਿਛਲੇ 5 ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਰੈਗੂਲਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਰਨਿੰਗ ਦੇ ਰਹੇ ਕਿ ਆਪਣਾ ਸਮਾਨ ਪਿਕ ਕਰ ਲਓ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜੂ ਨਹੀਂ ਸਰਕ ਰਹੀ। ਇਸ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਅਸੀਂ ਆਪ ਚੁੱਕਣਾ ਹੈ। ਸਹੀ ਸਹੀ ਮਾਇਨੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵਾ ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ? ਪਬਲਿਕ ਕੋਰੀਡੋਰ ਹੈ, ਪਬਲਿਕ ਪਲੇਸ ਹੈ, ਪਬਲਿਕ ਪਲੇਸ ਹੈ। ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੱਲੀ ਆ, ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਲਗਾਤਾਰ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਪਏ, ਅੱਜ ਸਮਾਨ ਸਮੂਨ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਚੱਕਿਆ? ਨਹੀਂ, ਰੈਗੂਲਰ ਪਰਮਨੈਂਟ ਸਮਾਨ ਚੁੱਕ ਲਿਆ ਜੀ ਸਾਰਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੱਥੋਂ ਪਾਈ ਵੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇੱਕ ਸ਼ਖਸ ਗਿਆ ਸੀ? ਉਹ ਹਾਂ, ਰੈਗੂਲਰ ਕੀ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਬਕਾਇਦਾ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ? ਹਾਂ, ਤਾਂ ਸਰ ਇੱਕ ਖੋਖੇ ਦਾ ਬੜਾ ਨਾਮ ਆਂਡਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਖੋਖਾ ਵਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਉਹ ਕੀ ਆ? ਸਰ, ਵੇਰਕੇ ਬੂਸ ਵਾਲਾ ਖੋਖਾ ਜਿਹੜਾ, ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ? ਜਾਇਜ਼ ਵਾ ਕਿ ਜਾਇਜ਼ ਆ? ਸਰ, ਉਹਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਜਾਇਜ਼ ਹੈਗਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਰੀਡੋਰ ਮੱਲਿਆ ਆ। ਅੱਛਾ, ਇਹਦੇ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਭੇਜੇ ਸੀਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਤੇ ਉਹ ਕੋਰਟ ਕੇਸ ਦੇ ਥਰੂ ਸਟੇ ਲਿਆ ਜੀ, ਜਿਹਦਾ ਸਟੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਵਾ ਅਜੇ ਆਪਾਂ ਵਕੇਟ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਵਕੇਟ ਕਰਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਰਿਮੂਵ ਕਰਾਉਣਾ। ਅੱਛਾ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਦੁਕਾਨ ਦੇ ਬਾਹਰ ਫੁੱਟਪਾਥ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਟੈਲਾ ਵਗੈਰਾ ਆਪਾਂ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਜਾਇਜ਼ ਆ ਨਹੀਂ ਜਾਇਜ਼ ਵਾ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਸਰਕਾਰੀ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਛੇੜਛਾੜ ਕਰਦੇ? ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੂਥ ਆ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਹੋ, ਸਰਕਾਰ ਕੰਮ ਕਰੇਗੀ ਜੀ, ਸਰਕਾਰ ਲਵਾ ਕੇ ਦੇਗੀ। ਬਕਾਇਦਾ ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਪਾਰਕਿੰਗ ਵਗੈਰਾ ਬਣਵਾ ਲਈਏ ਕਿ ਆ ਕੇ ਸਾਡੀ ਗੱਡੀ ਲੱਗ ਜਾਏ ਜਾਂ ਰੈਂਪ ਬਣਾ ਲਈਏ, ਉਹ ਰੋਂਗ ਗਲਤ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਜੀ ਅੱਜ ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਡਾ ਰੈਗੂਲਰ ਹੈ ਜੀ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਡੇਲੀ ਡੇਲੀ ਡਰਾਈਵ ਕਰਨੀ। ਕਿਤੇ ਸਰ, G20 ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਟਾਲਾ ਦੇ
बटाला पुलिस नू एक खतरनाक गैंगस्टर फड़न दे विच कामयाबी मिली है। इसका नाम है गुरमीत सिंह मीता, पुत्र धनवंत सिंह, वासी खुशहालपुर, वासी थाना डेरा बाबा नानक। एक गुरमीत सिंह मीता है, ये कोलो इहदी गिरफ्तारी की गई है मिति 2 तरीक नू। सानू ये इनफॉर्मेशन सी कि यह गुरदासपुर शहर दे विच किसी हाइड आउट के उत्ते इन्हें छुपया होया सी। तो इंचार्ज CIA बटाला, SHO रंगन नंगल, इन दीआं टीमां ने इनू काबू किया। तो इसनू काबू करके इहदे पासों एक 30 बोर का पिस्टल रिकवर किया, नाल ही 15 राउंड 30 बोर दे वह भी रिकवर किए ने। जिक्रयोग है कि यह गैंगस्टर साड़ी लिस्ट दे विच सी कैटेगरी का गैंगस्टर है, तो ये उपर 11 केसिस तो पहला दर्ज हो चुके ने, जेडे वख वख जो मर्डर दे केस ने, अटैम्प्ट टू मर्डर दे केस ने, आर्म्स एक्ट दे केसिस ने, ते होर भी वख वख तरहां तहत लुट खोहां दे भी केस दे उत्ते दर्ज हैगे ने। एक केस मर्डर दा केस है 343 नंबर, ए डिविजन नंबर B अमृतसर, उहदे विच भी ये दोषी स्टिल वॉन्टड है मर्डर दे केस दे विच। ते साडे कोल जिस तरह तुसीं पहलां जानदे हो कि एक बबलू नाम दा गैंगस्टर नूं असीं इनकाउंटर करके उहनूं फड़िया सी, ते इहदे उहदे कोल विच जिहड़ा बबलू दे कोलों जिहड़ा आर्म्स एंड एमुनेशन मिलिया सी, उसनूं उह आर्म एंड एमुनेशन प्रोवाइड करन दे विच भी इसे गुरमीत सिंह मीता का भी हाथ से, इसलिए असी इस उस केस के अरैसट किया। तो यदि अरैसट जी वो बड़ी ही महत्वपूर्ण है। एक वारदात अंजाम देने उठे बिल्कुल जी, इन्हें जो वैपन अपने को रखा हुआ इन्ने खतरनाक अपराधी है, तो इस गल तो इनकार नहीं किया जा सकता किसी किस्म की वारदात कर सकता सी। सरबंस अदानी दसम पिता गुरु श्री गुरु गोबिंद सिंह जी के 356वें प्रकाश पुरब न समर्पित बटाला के नज़दीकी कस्बा छोटे घूमण के गुरद्वारा श्री तप अस्थान साहिब तो श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की छत्र छाए हेठ पंच प्यारे की अगवाई विच विशाल नगर कीर्तन कढ़िया गया। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। साहिब कमाल धन धन साहब श्री गुरु गोबिंद सिंह साहब सच्चे पातशाह जी के प्रकाश पुरब के संबंध में गुरद्वारा तप अस्थान संत बाबा हजारा सिंह जी पिंड निके घूमण जिला गुरदासपुर तो जो धन गुरु ग्रंथ साहब सच्चे पातशाह की छत्र छाया हेठ और पंज प्यारियां दी अगवाई हेठ बाबा अमरीक सिंह जी वल्लों संगतां दे सहयोग नाल जो मनाया जा रहा सतगुरु दा दिहाड़ा नगर कीर्तन इस स्थान तो कढ़िया जा रहा जिदे विच भारी उत्साह नाल संगतां हाजरी भर रही ने। और यही बेनतियां ने कि अमर छकीए सिंह सजीए बाणी बाणे दे धारनी होइए, धन गुरु ग्रंथ साहब सच्चे पातशाह दे चरणां नाल जुड़िए और सतगुरु दे प्रकाश दिहाड़े नूं मनाउंदिआं सतगुरु दीआं सिख्यावां नूं आपां अपनी जिंदगी विच टालीए। ਸਾਬੇ ਕਮਾਲ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵਿਸ਼ਾਲ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਤਪ ਅਸਥਾਨ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਛੋਟੇ ਘੁੰਮਣਾ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਬਾਬਾ ਅਮਰੀਕ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਬਾਬਾ ਤਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਔਰ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ। ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਵਿਸ਼ਾਲ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਇਹ ਹਰ ਸਾਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਔਰ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਕਿ ਇਹ ਨਵਾਂ ਸਾਲ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਭਰਿਆ ਜਿਹੜਾ ਚੜਿਆ ਆਵੇ ਔਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਆਸਾਂ ਮੁਰਾਦਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਨ, ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰਨ। ਬੀਤੀ ਰਾਤ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਗਊਆਂ ਅਤੇ ਬਲਦਾਂ ਦੀ ਤਸਕਰੀ ਗਿਰੋਹ ਦੇ ਇੱਕ ਮੈਂਬਰ ਨੂੰ ਦੀਨਾਨਗਰ ਵਿਖੇ ਨਾਕੇਬੰਦੀ ਕਰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਦਕਿ 2 ਤਸਕਰ ਗੱਡੀ ਛੱਡ ਭੱਜਣ ਵਿੱਚ ਫਰਾਰ ਹੋ ਗਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਫੜਨ ਲਈ ਛਾਪੇਮਾਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ 2 ਗੱਡੀਆਂ ਅਤੇ 3 ਗਊਆਂ ਅਤੇ 2 ਬਲਦ ਬਰਾਮਦ ਕੀਤੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਤਸਕਰ ਜੰਮੂ ਵੇਚਣ ਲਈ ਜਾ ਰਹੇ ਸਨ। ਮਿਤੀ 2-3 ਜਨਵਰੀ ਦੀ ਜਮਨੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ASI ਜੂਸਮ ਸੀ ਮੇਰ ਪੁਲਿਸ ਪਾਰਟੀ ਨਾਕਾ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਨਿੱਕਾ ਸਾਹਵਾਲ ਦੇ ਪੁਲ ਲਾਗੇ, ਅਤੇ ਨਾਰਦਾਂ ਵੱਲੋਂ 1-2 ਗੱਡੀਆਂ ਰਾਤ ਸਮੇਂ ਆਈਆਂ। ਇੱਕ ਗੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਕਿ ਉਹ ਖਾਲੀ ਆ ਰਹੀ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਖਾਲੀ ਆ ਰਹੀ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਡੈਨੀਅਲ ਪੁੱਤਰ ਪ੍ਰੇਮ ਸੀ। ਉਹ ਗੱਡੀ ਖਾਲੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਸੀ ਵੀ ਉਹ ਅੱਗੇ ਰੈਕੀ ਕਰਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਦੀਨਾਨਗਰ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਨਾ ਸੀ। ਪਿੱਛੇ ਗੱਡੀ ਇੱਕ ਭਰੀ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਨ 'ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 3 ਗਊਆਂ ਅਤੇ 2 ਬਲਦ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਬਰਾਮਦ ਹੋਏ, ਪਰ ਉਹ ਗੱਡੀ ਛੱਡ ਕੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੇ ਡਰਾਈਵਰ ਸੀ ਦੌੜ ਚੁੱਕੇ ਸੀ। ਜਿਹੜੀ ਗੱਡੀ ਫਰੰਟ 'ਤੇ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕੋ ਡਰਾਈਵਰ ਸੀਗਾ, ਅਸੀਂ ਉਹ ASI ਜੂਸਮ ਸੀ ਨੇ ਰਾਤ ਸਮੇਂ ਹੀ ਉਹਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਕਵਰੀ ਕਰਕੇ ਅਤੇ FA ਲੋਇ ਕਰਾਈ। ਉਹਨੇ 11 ਪ੍ਰੋਵੈਂਸ਼ਨ ਐਕਟ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਇਹਦਾ ਕਰੂਟੀ ਐਕਟ
पशु क्रूरता एक्ट एफ आई आर दर्ज करा के तो दोषी जरा मिले मौके से उन्होंने ब्राह्मण को गिरफ्तार किया। उसकी पूछताछ दौरान यह गल सामने आई है कि जोड़े भजन वाले दो दोषी जोड़े आ भोला लब्भा पुत्र जूना वासी तालपुर ते सिंधा पुत्र जरनैल सिंह वासी तालपुर जोड़े आ जोड़े दौड़े हुए तो ये डंगर जोड़े अपना सॉरी पशु जोड़े अपने गौं तो बल्द ये इतों ले जा के जम्मू साइड खड़के वेचते हैं जी। इन्हों खिलाफ एफ आई आर दर्ज की गई है। बाकी दो एक फड़ लिया हो दो फड़न वाले बरामद रेंद कर रेंगे जी। जल्दी जल्दी उन्होंने गिरफ्तार करके पेशदर्ज किया जाएगा जी। नहीं अगे नहीं जरा जो बंदा फड़िया यदा सिर्फ इन्ना ही काम से इन्हें गड्डी की पायलट करके तो अपनी खाली गड्डी अगे ला के जे जीनगर दीनगर क्रॉस करवाता से बदले उन्होंने 1000 रुपये मिलता से जे अगे कहीं जाते जाता पुलिस नाका आता तो वो इनफॉर्म करता पिछले पड़ जाते सिर्फ अगर पायलट करके तो उन्हें रैकी करके तो अगे उन्होंने क्रॉस करवाता अगे जो जम्मू जाते से वो दूजी गड्डी जाती जी लोड़ सी मतलब पशुओं नाल। खन्ना जीटी रोड ते निर्माण अधीन इमारत दी कंध डिगण कारण वड्डा हादसा वापर गया। मलबे हेठ दबण कारण एक मजदूर दी मौके ते ही मौत हो गई जबकि दो औरतां समेत तीन दी हालत नाजुक दसी जा रही है। खबर लिखे जाण तक जख्मियां दी गिनती 11 हो चुकी है ते इह हादसा जीटी रोड ते सूद मार्बल दी बैक साइड बिल्डिंग दे निर्माण दौरान वापरिया। जख्मियां नूं सिविल हस्पताल अते प्राइवेट हस्पताल विच दाखल करवाया गया। बिपिन मुनी कहाँ पर हादसा हुआ, कैसे हुआ है? जीटी रोड के सामने में कंध गिर गया था। अच्छा, देह पर गिर गया, एक भाग में था मेरे घरवाली का पेड़ पे। ये आपकी घरवाली है? हाँ। कितने बंदे काम कर रहे थे? बंदा 7-8 था। 15 को 15 बंदे काम कर रहे? हाँ। और किसी ठीक है सारे? और सब उधरे सब है। अच्छा। हाँ, कितने तो बच गया, हम सबको लग गया ज्यादा। सुरक्षित सारे बंदे? सारे ने हम सबको 3-4 बंदे बहुत हालत खराब है। अच्छा, बाकी यहाँ पर? बाकी तो उधर रह गया है। वहाँ पर हम लोग काम कर रहे थे सारे बंदे। कहाँ पे? वहीं पर, मतलब ठेकेदार जहाँ पर लगाया था काम पर। अच्छा। वहीं पर काम कर रहे थे तो बाबू मतलब बोला हम लोग को और खुदाई कर दो, वही खुदाई करने में बस दीवार गिर गया। कौन सा बाबू था? यहीं पर कहाँ? सिमरला रोड। सिमरला रोड, यहीं जीटी रोड, यहीं। बाबू का नाम मालूम है क्या है? नहीं, क्या चीज़ है बाबू का नाम? हम लोग ठेकेदार का नाम जानते हैं, बाबू का नहीं। गंगाराम जी, गंगाराम ठेकेदार है। अच्छा, और हुआ क्या था? हुआ वहाँ पर हम लोग काम कर रहे थे, बस दीवार गिर गया, एक आदमी अंदर पड़ा रहा। अच्छा। और दो को हम लोग घिंच घिंच कर बाहर किए, दो आदमी मतलब थोड़ा बहुत घायल हुआ और एक पूरा पलाव डेट। वहीं पर मतलब वहाँ पर थोड़ा बहुत सांस चल रहा था। कितनी देर बाद निकाला उसको? उसको लमसम आधा घंटा बाद। आधे घंटे बाद निकाला? हाँ जी। अच्छा, फिर कौन लेकर आया था उसको? हाँ, मतलब अभी लिया ठेकेदार है, वो बाबू का गाड़ी से आया। बाबू की गाड़ी में लेकर आया? हाँ जी। अच्छा, तो आप जो बंदा था उसका नाम क्या है? लंबू। जिसकी डेथ हुई है? मुकेश। मुकेश, मुकेश रहने वाला था वो, बिहार का। अच्छा, उसका परिवार यहीं रहता है? हाँ जी, तीन बाल बच्चा भी है उसका। तीन बच्चे हैं उसके? हाँ जी। और कितने जने आए थे नीचे? हाँ, कितने जने टोटल आए थे लेबर वाले नीचे? कितने लेबर वाले हैं टोटल? लेबर वाले हम लोग तो ऐसे लमसम 10-11 थे। हाँ, 10-11 में मतलब 4 को घायल हुआ और सारे मतलब भाग गए हम लोग बाहर। हाँ। मतलब जान बचा के भाग गए। तो लेडीज भी, महिलाएं भी थी? हाँ जी, महिला है, तीन था। अच्छा, तीन महिलाएं थी। हाँ, तीन में मतलब दो को घायल हुआ और एक मतलब मौजूद है सही। तो अब क्या मांग क्या करते हो आप? क्या चीज? क्या चीज चाहते हो आप? इंसाफ चाहते हो? कैसे? इंसाफ ही चाहते हैं। और दसों की फैसिटी हुई है जी पाली साइड के दबाव का मामला है सर। टोटल किन्ने का पेशेंट जो टोटल साढ़े को 6 पेशेंट्स आए हैं। उन्होंने एक तो ब्रॉड डेड है, उसका नाम है मुकेश मुनी। तो बाकी के जोड़े पंज है दे आर कॉन्शियस एंड दे आर लाइक दे आर बीइंग गिवन द फर्स्ट एड एंड दे आर बीइंग ट्रीटेड। तो सर पता लग्या कि तुम दीवार हो तो कितने काम करते थे? ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਟੀ ਰੋਡ ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਕਲਗੀਧਰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬਾਕੀ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਓਨਰ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿਸੇ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਰੈਫਰ ਕੀਤੇ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਹੋਰ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਰੈਫਰ ਕੀਤੇ ਗਏ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਉਹ ਟ੍ਰੀਟ ਹੋ ਗਏ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਅਮਨ ਅਰੋੜਾ ਅੱਜ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋਏ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲਿਆ ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਅਥਾਰਟੀ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿੱਚ ਬੈਸਟ ਸਿਟੀ ਬਣਾਈ ਜਾ ਸਕੇ।
मैं और मेरे नाल सर भजन सिंह जी टीओ साहब मेरे कैबिनेट कलीग असी दरबार साहब दुर्गाना मंदिर असी गुरु साहब की पवित्र धरती उपर मत्था टेकन पहुंचे हाँ और इस तो बाद इत्थे नतमस्तक होके साड़ी अमृतसर डिवेलपमेंट अथॉरिटी की मीटिंग है जिस दे विच डिपार्टमेंटल मीटिंग भी होएगी डिवेलपर्स नू भी मिलना और रेजिडेंट वेलफेयर एसोसीएशन नू भी मिलना ताकि अमृतसर नू एक वन ऑफ द बेस्ट सिटीज़ बना सकीए इस मकसद के नाल जिथे पहुंचे हाँ घर का सी एम साहब का साडा सारयां दा स्टैंड बड़ा क्लीयर है कि पंजाब को एक भी तुपका पानी का ना सी ना है ना दिता जाएगा किसी भी होर राज्य नू क्योंकि नैशनल और इंटरनेशनल रैपेरियन लॉज के मुताबिक जो चलते हैं तो ये उपर हक जरा 100% पंजाब का बनता है हुण तक जो सिचुएशन अराइज़ हुई है वह पिछलियां सरकारां दियां माड़ियां नीतियां गलत नीतियां की वजह करके हुई है पर पंजाब सरकार मान साहब उन्हों सुलझाउण दे लई वचनबद्ध ने वोटां बाद दे विच पंजाब दे लोकां ने एडा वड्डा माण बख्शे पंजाब दे इंटरस्ट पहला साडा स्टैंड है जिहड़ा वो पार्टी का भी और सरकार का भी वो सारा बिल्कुल बड़ा क्लीयर है यही तो गल असी कहने कि जदों इंटरनेशनली एक्सैप्टिड रैपेरियन लॉज बने हुए ने वो कल्ले मुल्क दे विच नहीं पूरे दुनिया दे विच वो लागू ने तो यह उस समय 1978 दे विच जे तुहानूं मैं ईवेंट दसा 78 79 81 82 दे विच किस तरीके दे नाल पंजाब दे हितां दे नाल निजी हितां नूं लैके कॉम्प्रोमाइज़ किया गया ये उदों दा इन्हां ने इन्ना क झोला पाया होया इन्ना क कन्फ्यूजन क्रिएट किया होया कि पंजाब दा बहुत वड्डा घाणा इन्हां पिछलियां सरकारां ने कीते पर असी साडा स्टैंड फ्रॉम डे वन बड़ा क्लीयर सी है ते रहेगा पंजाब दे साबका उप मुख्यमंत्री सुखबीर सिंह बादल अपने परिवार समेत श्री दरबार साहिब नतमस्तक होए जिथे उन्होंने गुरु घर तो आशीर्वाद लिया ते पंजाब दी चढ़दी कला लई अरदास भी कीती उन्हां कहा कि पंजाब दी स्थिति पूरी तरह नाल बिगड़ चुकी है ते लोकी सहम दे माहौल विच जी रहे हन उन्हां कहा कि आम आदमी पार्टी ने झूठ मार के सत्ता हासिल कीती है पर हुण लोकी इह गल नूं समझ चुके हन अज असीं सारा परिवार इत्थे दरबार साहिब आए हां बड़े सालां तों असीं इत्थे रिक्वेस्ट की सी हल्की पौड़ी असी अखंड पाठ साहब रखने तो अज इन्ने साल बाद साडा नंबर आया सो दो दिन इत्थे सेवा करांगे ते इत्थे पूरा परिवार ही इत्थे सेवा करूँगा तो अखंड पाठ भोग पा के फिर अपना मुद्दा ही नहीं है इस वायल कोई मुद्दा नहीं है क्योंकि ना पानी है ना इस वायल है ना जमीन है बार बार मीटिंग करनी मैं लगता बहुत गलत काम है तो इस करके चीफ मिनिस्टर भगवंत मान नूं लिख के कह देना चाहिए है जिहड़ी चीज़ साढ़े कोल है ही नहीं देन नूं उहदे वास्ते मीटिंग क्यों करी असीं भगवंत मान नूं शर्म आनी चाहिए है कि असीं कौम दी आ पार्लीमेंट है क्योंकि भगवंत मान नास्तिक बंदा है रब नूं मन्नण वाला ही नहीं मन्नदा जिहड़ा चीफ मिनिस्टर जिहड़ा लीडर भगवंत मान वर्गा शराब पी के गुरु घर जा सकदा है उहनूं की मर्यादा दा पता है इत्थों दा तो इस करके कठिया बयान नहीं देनी चाहिए बाबा बंदा सिंह बहादुर इंजीनियरिंग कॉलेज विखे स्थिति उदो तनावपूर्ण हो गई जदों कल देर शाम कॉलेज विखे सिक्ख्या प्राप्त कर रहे बिहार मूल के विद्यार्थियों नाल सुरक्षा कर्मचारियों नाल होई हिंसक झड़प होने तो बाद अज विद्यार्थियों ने कॉलेज प्रबंधक के विरुद्ध नारेबाजी की प्रिंसीपल डॉक्टर लखवीर सिंह मुताबिक कल 7 बजे करीब कॉलेज के लड़कियों के होस्टल एक जन्मदिन की पार्टी चल रही थी जिस दौरान विद्यार्थियों नाल सुरक्षा कर्मचारियों नाल किसी गल नूं लैके विवाद हो गया जिहड़ा कि हिंसक झड़प का रूप धारण कर गया जवान सिंह है मेरा स्टेट बिहार है डिस्ट्रिक्ट गोपालगंज विलेज का नाम बरौली सर हमारे साथ कल हम लोग बर्थडे मना रहे थे उसके बाद क्या हुआ सिक्योरिटी गार्ड सर वीडियो बना रहे थे हमारे उसके बाद हम लोग उनसे कुछ भी नहीं बोले हम बोले कि वीडियो आप लोग क्यों बना रहे हैं तो बोल रहे कि हम ऐसे ही वीडियो बना रहे हैं तो हम बोले ठीक है कोई बात नहीं तो वीडियो बनाकर हमारे सर को भेज दिए उसके बाद हमारे कंप्लेन के हमारे ऊपर कंप्लेन कर दिए हमारे वार्डन से तो हम बोले कि हमारे ऊपर कंप्लेन क्यों किए तो बोले कि सर कुछ नहीं होगा उसके बाद हम लोग गाली देने लगे कि पेरेंट्स तुम लोग जितने बिहारी हो सब बाहर आ जाओ 8 बजे हमको धमकी दिया कि जो आएगा उसको सिर कलम हो जाएगा उसके बाद हम लोग कैंपस में थे तब तक बाहर के बच्चे को बुलाकर और से बचे थे उनको और हम उसको तलवार से जख्मी कर दिए सर और उसके बाद हम लोग भाग कर आए अपने हॉस्टल में तो हमारे हॉस्टल के ऊपर भी तलवार से सर मारा गया हॉस्टल का कितने दरवाजा तोड़ भी दिया गया बट दरवाजा खुला कोई भी नहीं अगर किसी को अगर खुल भी जाता सर तो मतलब मौत भी होता बहुत सारे बच्चे को उसके बाद हमको पुलिस को कॉल किए उसके बाद यहाँ पर एसपी डीएसपी सर भी आए हुए थे हमारे बहुत मतलब जो था हेल्प किए सर बस मेरा नाम लवप्रीत सिंह है
मैं बहादुरगढ़ आलिया का रहने वाला है। तो रात ना कुछ बिहार के बच्चे ही बाबा बंद सिंह बहादुर के कोल से ड्यूटी करते हैं, तो मेरी ड्यूटी सी तो मैं उन्होंने छुपना ही मैं होस्टल उपर गया ही। उन्हें ड्रिंक की हुई थी तो उन्होंने मैं समझाया कि बाई महीने का चल रहे हैं, पर उन्होंने मेरी एक नहीं सुनी। उन्होंने मेरी पग में हाथ पाया ही, मेरे ना उन्हें गाली गलोच करी। इस तो बाद मैं थले आके अपना एप्लीकेशन जो भी होंगे कागजी कार्रवाई करने की कोशिश की। फिर उन्होंने नीचे आके मेरे कुछ एमी के वर्ड यूज करे कि 1984 वगैरह जो असं ऐ करा गए थोड़ी थी अपना ऐ करा गए। तो उस तो बाद मैं अपनी ड्यूटी मेरी ओवन हुई थी, मैं मेन गेट पर आ गया। मेन गेट पर आने तो बाद फिर उन्होंने मेरे बाग में हाथ पाया, मेरे से तेजधार हथियार ने हमला किया। उस तो बाद मैंने कुछ नहीं पता लगे कि क्या होया। फिर मैंने किसी ने बोलिया कि एडवाइट कर सीसीटीवी कैमरे ही चल नहीं गए सर। वह कि बार अस कि कैमरे ठीक कराओ, पर प्रिंसीपल साढ़े सर कोई कार्रवाई नहीं कर रहे। असी सर फिलहाल तो अभी चार पंजा ही, इन्होंने सट्टा खास ही लगे, पर साढ़े मतलब उन्होंने तेजधार हथियार हमले किए, टक्क लगे हुए हैं। अमृतपाल जो बयान दे गए भाई अपने अमरपाल सिंह कि तुम उन्होंने तो मतलब हुए हो, पर साढ़े ना अगे बहुत बार धक्का होया। असी कोल के बच्चे रह के इन्होंने गोल जो स्टाफ बच्चे गल दबा रहे साड़ी कार्रवाई नहीं होती है। कारण यह जी बच्चे जन्मदिन मना रहे उस तो स्टार्ट होया, डिटेल्ड हुण तस्वीर प्रशासन भी साड़ी हेल्प करेगा कि करा। डीसी मैडम ने भी किया कि साडा मामला सॉर्ट आउट होगा, पर उधर कुछ बच्चे बाहर बोल रहे हैं भी असं जो उधर स्टेटा से है अनसेफ नहीं है, असं इतने छोड़ के जा रहे हैं। नहीं जी नहीं, इतने असं उन्होंने भी पूरा भरोसा दिता, असं कॉलेज वालों भी पूरा भरोसा दें कि साढ़े जिन्हें बच्चे ने सारे सेफ ने, तो साडा स्टाफ मुस्तैदी नाल ड्यूटी कर रहा। खन्ना के भादला स्थित एक फैक्टरी विच लीज होल्डर के मालकों नूं बुला के समझौता करवाने के बहाने हमला कर दिता। तो 3 व्यक्तियों से 15 तो 20 व्यक्तियों ने बेसबॉल बैट लोहे ते तेजधार हथियार नाल हमला कर दिता। तीनों मालका ने भज के अपनी जान बचाई। तीनों नूं सिविल हस्पताल दाखिल करवाया गया जिथे जख्मियों का इलाज चल रहा है। DSP विलियम जैजी ने दसिया है कि जख्मियों के बयान लैके मुलजमान खिलाफ केस दर्ज करके कार्रवाई की जा रही है। सर साडी फैक्ट्री है, इन्हां नूं प्रिंस वर्मा जी नाल बबलू जी नूं किराए ते असीं दित्ती होई है जी। वह ये चलाते ही लगन 10 महीने तो पिछे तो चला रहे आ रहे हैं, जबकि इन्हों की गलती कारण पोल्यूशन डिपार्टमेंट वालों बिजली का कनैक्शन कट दिता गया। असी उस चीज़ में पिछले शनिवार का कट्टिया 10 दिन होने लगे हैं, डेली मीटिंगा कर रहे हैं भाई दसो इन्हें किवें हल करना भी फैक्ट्री असी खत्म नहीं करनी गी, भी तुम तो अपना बैठे हो आराम सू दसो किवें करना है। उदू बाद जी इन्हों प्यार गल् हो रही सारा कुछ हो रहा जी, उदू बाद इन्नी गल कहीं फैक्ट्री का साडा हिसाब करो जी। साडा भाई मैं जोड़ा हिसाब है बना लो, हिसाब करना तो हिसाब कर लो, छड़नी है छड़ दौ, जो भी करना करो हिसाब बना लो। इन्नी गल कही तो इन्नी देर दे जी जो हिसाब बना लगे हैं तो इन्होंने सानू नहीं पता कदों इन्होंने बंदे बुलाए आई 30-35 बंदे होने जिन्होंने अभी कृपाना करचा जी हाकिया बेसबाला आके साढ़े तिना पै गए जी कुटन। कोई पुछया नहीं साढ़े जिथे पी पहन दौ जी, इन्हों ने सू बहुत ज़्यादा सारी फैक्ट्री साड़ी शीशे तोड़ते है। साड़ी SN बजाज लाए है जी, जिड़ी कि इन्हों लीज पर दी हुई है जी, भादला रोड से जी विलेज इसमाइलपुर के जी। सीसीटीवी लाइट कट्टी हुई है जी, उस करके CCTV कैमरे नहीं चलन गए जी। इस बजाज है जी हमला बस असी 2:15 लगभग इन्होंने साढ़े ना टाइम रखा सी जी, तुसी अंदर फैक्ट्री के अंदर आके साढ़े ना मीटिंग कर लो जी। सानू नाल अविनाश जी साढ़े नाल लैके आए, दलाल सी ब्रोकर सी जी अविनाश जी, उन्होंने नाल असी गए हैं। साड़ी इन्हों बड़ी सुधारतपूर्ण गलबात चलती पई सी बिल पोल्यूशन करके, पोल्यूशन का इन्हों जुर्माना पे, जुर्माने के रिलेटड गल साड़ी चलती पई सी भी किस तरह करना, प्लांट बंद पे 10 दिन हो गए है, रोज़ का सानू मिनीम पै रहा प्लांट का,
भी सानू जिस तरह भी करना जे तुसी रखना चाहते तो ठीक है नहीं चलाना चाहते तो ठीक है सानू दसो आपां काम नूं खत्म करिए हाले इन्नी गल कही सी एक प्रिंस कोई इन्हां दे नाल प्रिंस लड़का सी उन्हें बिशभेज नाल ही शुरू करके बंदे अंदर कोई इन्हां ने पहला प्लांट कीते सी 30-25-30 बंदे आउंदा ही उन्होंने साढ़े ते आ किरचा नाल जी हत्थां दीआं हड्डियां तोड़तीआं साडीआं तलवारां किरचा नाल हमला करता प्रिंस वर्मा जी कारण लड़ाई सर यह कि इन्होंने असी फरनस लीज से ली हुई है एस एन बजाज इसमैलपुर तो इन्होंने ना 27 तरीक न कनैक्शन कट्टा गया पोल्यूशन बोर्ड के अगेंस्ट तो असं इन्होंने कहा कि भाई तुम अपना कनैक्शन लगवाओ असं चलान तो बैठे हाँ फरनस ये कहते सारे पैसे तुम भरो चाहे APCD सैट देने चाहे पोल्यूशन बोर्ड देने एनीथिंग कुछ भी लगता जो कि तुम पैसे भरो ये असं क्या भाई साढ़े तक कोई कसूर नहीं है थोड़ा पिछला रौला है तुम नबेड़ो जो लीज के मुताबिक है साढ़े तो इन्होंने कल धक्के साढ़े गेट के बाहर क्रेन रखा दी 40-50 तो नहीं उन्होंने सानू लिखाया है थोनू लिखाता वो अड्ड गल है जो भी होया उन्होंने भी इतने मिल लिया है तो इंस्ट्रक्शन देती ने SHO नू भी परचा दर्ज करके जोड़े बंदे ने राउंड अप करो तो जे उन्होंने कोई यह जहा है तो उन्होंने लॉकअप करा देंगे असी मतलब कि जोड़ा भी इंसीडेंट होया उ प्रॉपर कार्रवाई होगी बंद मैं मिल लिया अंदर तो उन्होंने कार्रवाई होगी इतने आने तो पहले ही परचा दर्ज हो चुके हैं। मानसा के कस्बा झनीर च पैंदे पिंड ख्याली चैला वाली विखे समूह नगर निवासियों के सहयोग नाल श्री गुरु गोबिंद सिंह जी का गुरपुरब नूं मुख रखते हुए नगर कीर्तन पूरे पिंड ख्याली चैला वाली विच कढ़िया गया। नगर कीर्तन मौके वड्डी गिणती विच नगर निवासियों ने जिठे पिंड के पड़ा च दुध चाह बिस्किट आदि के लंगर लगाए तो इस पंच प्यारियां भी सजाए गए। इस मौके पिंड के सरपंच प्रतिनिध गोरा सिंह मैंबर बलवीर सिंह उर्फ काकू अंग्रेज कौर समिति मैंबर गुरदीप सिंह ज्योणा मैंबर मिठू सिंह प्रधान संत बाबा लक्ष्मण मुनि सबका सरपंच गुरचेत सिंह भंग सिंह सबका सरपंच आदि मौके पर मौजूद सन। 18 तो पहला चैनल वाली टीम तो सारी संतों को वाहेगुरु जी का खालसा श्री वाहेगुरु जी की फतेह। अज आप नगर ख्याली जिला वाली की समूह संगत के साहब कमाल धन धन श्री गुरु गोबिंद सिंह जी के पवित्र आगमन मना रहे हैं जो कि लगभग पूरे हिंदुस्तान या पंजाब च नहीं पूरे विश्व के मनाया जाता है। सो अज आप पिंड ख्याली जना वाली विखे मना रहे हैं। सो जिथे संगत बढ़ चढ़ के नगर कीर्तन के नगर कीर्तन के शोभा बढ़ा रही हैं उत्थे गुरद्वारा साहब विखे भी जी जान नाल अपनी सेवा निभा रही हैं। सो मैं सारिया संगत विश्व के जितों तिकर भी गुरु नानक नाम लेवा संगत बजती है सबनों धन धन साहब श्री गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज के आगमन गुरु दियां लख लख वधाइयां दिंदा हाँ। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की। अल्बर्टा सेहत विभाग के बुलारे चैरिटी वैलस ने दसिया है कि छूत वाले क्रकेन ओमिक्रोन सब वेरियंट के केसों की पहचान कर उपरंत 4 मामलों की पहचान की गई है। उन्होंने दसिया कि अल्बर्टा विच नवे ज़्यादा छूत वाले ओमिक्रोन सब वेरियंट XBB.1.5 के पहला केसों की पहचान की गई है पर अल्बर्टा सेहत विभाग ने यह नहीं दसिया कि उन्होंने इस केसा देखद्या चिंता का रूप मानते हैं या नहीं। उन्हें कहा कि असी अल्बर्टा वासियों नूं उन्हां दे टीकाकरण बारे अप टू डेट रहन लई अपील करते हाँ। उत्तरी अमरीका के ऊटा सूबे तो एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है तो ऊटा के एनोक विच अन्नेवा गोलीबारी होने की खबर भी है जिस विच 8 लोगों की मौत हो गई। स्थानक अधिकारियों ने दसा कि ऊटा के एक पेंडू खेत्र विच एक घर के अंदर 8 लोगों की लाशा मिली हैं जिन्हों गोली मार के मार दिता गया। मरण वालों में 3 बालक और 5 बच्चे शामिल हैं। स्थानक पुलिस अधिकारी ने दसिया कि यह घटना बुधवार को वापरी तो सारे मृतकों ने शरीरों से गोलियां के निशान भी सन। पुलिस ने मौके पर मौजूद है तो टीम घटना के कारणों का पता लगाने की कोशिश कर रही है। फिलहाल मामले की जांच कर रही है तो अजे तक पुलिस को हमलावर बारे कोई सुराग नहीं मिलिया। कनेडा वर्गी धरती उत्ते जिथे पंजाबी अपने सुनहरे भविख के सुपने सजाते हैं पर किस्मत को कुछ होर ही मंजूर होंदा है। अजोके समय के कनेडा मौत का खूह बन गया या फिर
इंज कह लो कि कैनेडा दे विच मौत जिवें पंजाबियां दी उड़ीक कर रही होवे। अजिहा एक मामला मुल्लापुर लुधियाणा तो सामने आया जिथों का नौजवान 8 महीने पहला ही कैनेडा गया सी अते जिसका विआह 2019 दे विच होया सी। लुधियाणा पहुंचे कैबिनेट मंत्री इंदरबीर सिंह निज्जर उन्हां कहा कि पंजाबी माँ बोली नूं प्यार नाल लागू करवाया जा रहा है। उन्हां कहा कि जेड़ा अपनी माँ बोली दा नहीं हो सकदा वो किसे दा भी नहीं हो सकदा। संघर्ष कमेटी ने और पहली तरीक नूं चंडीगढ़ रख्या सीगा, अज इत्थे रख्या इन्हां ने, ते बड़ा चंगा लगता है। सब नूं मिल लांगे, इसे बहाने सब नाल गलबात कर लांगे, मुश्किलां सुन लांगे इन्हां दीआं, अपनी जी साड़ी इन्हें बड़े राय कोई पीने ना कुछ चाहने कुछ काम करा करा लेंगे इन्हों को। तो वो बाद जी कनाल सिद्धवा कनाल जी सा खुशकिस्मती है कि इन्ना वाला वॉटर बॉडी साढ़े शहर के लंघती है और उन्होंने असी साफ नहीं रख पा रहे, सो वो सफाई की मुहिम शुरू की है। वो बाद साइड के जंगला भी लावे और मेरी बेनती है सारे शहर वासियों कि वो गंद ना सुटिया करिए आप, क्योंकि आप अपने अपने पानी में बहुत गंदा कर लिया, अपनी हवा में बहुत गंदा कर लिया। रल मिल के सारे काम होने ने, सो ये जो सिस्टम है जो जो कोई चीज़ सुटना चाहते कोई धार्मिक चिन्ह होना एक कॉमन जगह रख सकते हैं, उत्थे सब रख दें, तो असं आप ही म्यूनसिपैलिटी और डिस्पोज कर दे उन्होंने। सो अब शुरू करेंगे दोवें काम जी, की लोड़ ही नहीं है। असं सियाने साड़ी धार्मिक पुस्तक कहदियाँ तुम पुरानी को फोटो जो तस्वर होंगे आ ऋषि मुनि बैठे होंगे सके की लगा कि होंगे लागे झील होंगी सी, लागे दरिया वगदा होंगे सगा, तो कुटियाँ होंगी सी। सो साड़ी किस खुशकिस्मती है कि सानू साढ़े शहर के लागों दरिया निकल रहा, नहर एडी सोहनी बिचों निकल रही है, जिन्ने नहर थोड़े लुधियाने लागू निकल दी कितने भी निकल दी नहीं, यह जी गल तो कोई नहीं है, अफसर सुनते हैं कोई मैं उन्होंने पुछ के वेख लाँगा, उन्होंने पुछ के वेख लाँगा, जो कोई मुश्किल होगी आप हल कर लेंगे उन्होंने, कोई ऐसी गल नहीं। कैबिनेट मंत्री इंदरबीर निज्जर जिवें ही पहुंचे उत्थे नगर निगम के दफ्तर के बाहर रेहड़ी फड़ी वालिया ने रोस प्रदर्शन किया। उन्होंने कहा कि रेहड़ियां हटाई जा रही हैं पर सरकार ध्यान नहीं दे रही। मेरा नाम अमित कुमार है, मैं प्रधान NGO सेव द लाइफ हाँ, तो बाकी जो अज का प्रोग्राम है जो रेहड़ी फड़ी वाले नाल धक्का किया जा रहा है, बेचारे गरीब बंद रेहड़िया चक्या जा रही, MLA दहों से जिहड़ी कारपोरेशन है MLA दी शहां ते गरीबां नाल अत्याचार कर रही है, उन्हां नूं चोरियां ठगियां करन नूं मजबूर कर रही है। जिहड़ियां रेहड़ियां ने रेहड़ियां ला के वह अपना परिवार किन्ने सालां तों चला रहे ने, ते उन्हां दीआं रेहड़ियां मूधियां मार के उन्हां दा समान खराब करके ते ये सारा कुछ की कर रहे ने। एक MLA दी शह ते सरकारां आंदियां जांदियां रहिंदियां ने पर इहो जिहा अत्याचार नहीं देखिया सीगा। कहिड़े MLA दी कह रहे हो? मैं तुहानूं दस रिहा गोगी जिहड़े ने MLA ने ये कितें जाके कहिंदे ने आह देखो जी असीं आह भ्रिष्टाचार फड़ लिया, तो साड़ी सरकार सुती थोड़ी हुई है, जागती पई है की गल, तुहानूं रेहड़ियां फड़ियां वाले दिखदे आ, असीं तुहानूं होस्पिटलां दा मेमोरेंडम दित्ता, तुसीं होस्पिटलां 'च तां कदी वड़े नहीं, उत्थे की गल, तुसीं तुहाडी सरकार उहदे लई सुती पई है होस्पिटल वाली जिथों। बिल्कुल जी मेरी गल सुनो, धार्मिक प्रोग्राम है, बाबे नानक ने इको गल कही सी भी जिहड़ा गरीब नूं रोटी दऊगा मैं उहदे लई सदा सहाई रहूँगा, तो ये तो गरीबां दी रोटी खोंदे पए ने। जदों सानू अज पता लग्या वा इत्थे मंत्री साहब आ रहे ने, असी पंजाब सरकार नूं एक इंटीमेशन दे ली, अज मंग पत्र देन लई आए हां भई पंजाब सरकार जिहड़ी सुती पई आ भगवंत मान सरकार, तुसीं इह हिसाब ला लो जिहड़ियां रेहड़ियां फड़ियां चुक्कियां जा रहियां वा, MLA जिहड़ा चुकवा रहा वा शरेआम, MLA दा नाम भी लिया जा रहा वा, मेरे को ऑडियो आ, मैं उही कह रहा ना मेरे को ऑडियो है। नहीं जी नहीं, MLA साहब ना मुलाकात कदी करनी है, देखो मेरी गल सुनो, मैं जिहड़ी गल कह रहा वा भई मैं कदी भी बिना प्रूफ तो कदी किसी दे कोल आया नहीं। बॉलीवुड जगत दे विच एक बार फिर तो सोग दी लहर दौड़ पई ते उभरदे सितारियां दा इस तरह अचानक दुनिया नूं अलविदा कह जाणा जिस नाल टीवी जगत नूं एक बहुत वड्डा घाटा पैंदा है। अज सनी इनक्लेव सैक्टर 125 मोहाली दे गुरुद्वारा साहिब दे विच तनीशा शर्मा दी अंतिम अरदास करवाई जा रही है जिथे नामी हस्तियां ने परिवार नूं मिल के इस दुख दी घड़ी विच दर्द वंडाया। दसणयोग है कि तनीशा शर्मा दी माता दा रो रो के बुरा हाल है क्योंकि पहला उन्हां दे पति दी भी मौत हो गई सी ते फिर इकलौती बेटे दी मौत हो गई है। सो अकाल पुरख तनीशा शर्मा नूं अपने चरणां दे विच निवास देण ते उसदी माता नूं भाणा मन्नण दा बल बख्शण। दोस्तों इह सन साडियां अज दीआं खास खबरां, नवें अते ताज़ा खबरां दे नाल तुहाडे सामने फिर तो रूबरू होवांगे, तद तक लई मैनूं यानी कि तेजिंदर कौर नूं दिओ इजाज़त, रब रखा।